वक्त के साथ सब कुछ बदल जाता है, लोग भी, रास्ते भी और एहसास भी, और कभी कभी तो हम खुद भी। नमस्कार, स्टीचन स्वर में आपका स्वागत है। आइए आज हम देखेंगे कि छोटा सा मिनी चॉपर जो बिना बिजली के चलता है, इसमें हमें बिजली की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका यूज करना बहुत ही आसान है। आज के वीडियो में इसका हम इस्तेमाल कैसे करते हैं, ये हमारे लिए किचन में किस किस तरीके से हमारा काम ये आसान करता है, आज के वीडियो में हम ये देखेंगे। इसे खरीदने का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मेरे चैनल को सपोर्ट करने के लिए दिए गए लिंक से इसको बाय करें। हम सभी महिलाओं के लिए सबसे मुश्किल काम होता है किचन में सब्जी को फाइन चॉप करना। तो मैंने अमेज़न से एक मिनी चॉपर मंगवाया है। ये कितना हमारे किचन के लिए कारगर साबित होने वाला है, आज हम उसका अनबॉक्सिंग करेंगे और ये देखेंगे कि ये किस तरीके से काम करता है, हमारे लिए ये कितना यूजफुल है। ये देखिए, ये है मिनी चॉपर। इसे खोलते हैं और देखते हैं कि ये सबसे पहले तो ये देखने में कैसा दिखता है। ये देख सकते हैं, बहुत ही क्यूट है, छोटा सा है। इसको खोलते हैं, ये देखिए, ये इसका ढक्कन है और ये उसका जार है जिसमें हम सब्जियां वगैरह जो भी हमें चॉप करना है इसमें हम काट के डालेंगे। ये इसका ब्लेड है और इसको कैसे हम यूज करेंगे, यहाँ फाइन चॉप कैसे करेगा, ये यहाँ इस तरीके से दिया हुआ है। ये देखिए, इस तरीके से जब हम खींचेंगे तो हमारा यहाँ ब्लेड सेट रहेगा इस तरीके से, ऐसे। और जैसे हम एक खींचना शुरू करेंगे, ये ब्लेड ये जार के अंदर घूमना शुरू हो जाएगा और हमारी जो भी सब्जियां हैं वो बहुत ही फाइन चॉप होंगी। ये कितना काम कर रहा है, हमारे लिए कितना यूजफुल है, आज हम वो देखते हैं। सबसे पहले हम ब्लेड को, ये देख सकते हैं, ये ऊपर नीचे इस तरीके से, सबसे नीचे एक ब्लेड है, सेंटर में एक ब्लेड दिया हुआ है और सबसे ऊपर ब्लेड दिया हुआ है। हम क्या करेंगे, जो नीचे का ब्लेड है वो पोर्शन हम अपने जार में इस तरीके से लगा देंगे। ये देख सकते हैं, इस तरीके से हमारा ब्लेड जार में सेट हो चुका है। सबसे पहले हम खीरा उठाएंगे और देखते हैं ये कितना फाइन चॉप कर सकता है। आप मोटा मोटा स्लाइस इसमें इस तरीके से काट के डाल दीजिए। ये मैंने खीरा डाला है। कभी कभी क्या होता है, हमें कद्दूकस से कद्दूकस करना पड़ता है खीरे का रायता बनाने के लिए। अब हम ये देखिए कैसे सेट करेंगे, इसमें इस तरीके से रखेंगे और ये सेट हो चुका है। हमने इसको टाइट कर लिया है ढक्कन को। और आप लेफ्ट हैंड से ऊपर इस तरीके से हाथ रख लीजिए ताकि बैलेंस अच्छा बना रहे और इस तरीके से हम खींचेंगे। ये देखिए, अब हम इसे खोल के देखते हैं कि ये कितना फाइन चॉप हुआ है। ये देखिए,
ये मैं नज़दीक से दिखाना चाहती हूँ। ये देखिए, आप इतना कद्दूकस करते खीरा तो शायद इतना जल्दी नहीं होता। आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कितने हमारे लिए किचन के लिए कितना यूजफुल है। अब इसे निकालना भी बहुत आसान है। इस तरीके से हम ब्लेड को हटाएंगे और आप किसी भी बर्तन में या सीधे आप इसे अपने दही में निकाल लीजिए। इस तरीके से बहुत ही बारीक, ये देख सकते हैं। रायता के लिए हमारा खीरा मिनटों में तैयार हो चुका है। इसी तरीके से अब मैं आपको टमाटर चॉप करके दिखाऊंगी। उसके लिए भी सेम वही प्रोसीजर है। हम ब्लेड को इस तरीके से सेट करेंगे और टमाटर को इस तरीके से आप मोटा मोटा काट लीजिए और जार के अंदर डाल दीजिए। अब हम अपना ढक्कन लगाएंगे। ढक्कन भी बहुत ही आसानी से लग जाता है। ये हमारा ढक्कन जार पे अच्छे से सेट हो चुका है। अब देखते हैं टमाटर चॉप होने में कितना समय लगता है। ये देखिए, हमारा टमाटर बाहर से भी दिखने में कितना फाइन चॉप दिख रहा है। चलिए इस जार को खोल के देखते हैं। ये देखिए, आप इतना बारीक काटने के लिए चाकू से आपको कम से कम 10 मिनट का समय तो लगेगा ही लगेगा, और यहाँ 1 मिनट भी नहीं लगा है। और ये देखिए कितना फाइन हमारा ये टमाटर इसमें मिनी चॉपर में अच्छे तरीके से चॉप हो चुका है। आप इसे सब्जी में डाल सकते हैं, रायते में डाल सकते हैं। ग्रेवी वाली सब्जी बनाने के लिए हमें बहुत ही बारीक टमाटर काटना पड़ता है, जिसके लिए हमें काफ़ी समय का ज़रूरत होता है। हमारा समय भी बर्बाद होता है। इस तरीके से ये मिनी चॉपर की सहायता से आप अपना समय भी बचा सकते हैं और बहुत ही फाइन तरीके से हमारा ये चॉप भी हो जाता है। अब इसे भी हम एक अलग बाउल में निकाल लेते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये सिर्फ खीरा टमाटर ही चॉप करता है क्या? नहीं, आप इसमें अदरक, लहसुन, प्याज सब चीज चॉप कर सकते हैं, जितना बारीक आप चाहते हैं। अगर बहुत बारीक आपको चाहिए तो आप इसे थोड़ा ज़्यादा देर तक घुमा सकते हैं। प्याज जो सबसे दुखदाई सब्जी हाँ, है। सबसे कष्टदायक किचन में हमारे लिए प्याज काटने का काम होता है। प्याज काट के जब आप किचन से बाहर निकलते हैं तो सबको लगता है कि हम किचन में काम करते करते दुखी हो गए हैं और हमारे आंख से आंसू आ रहे हैं। जी नहीं, वो प्याज हमें रुलाता है। अब हमें रोने की जरूरत नहीं है किचन में प्याज काटते समय। देखिए, उसका बहुत ही आसान सा हमारे पास मिनी चॉपर आ गया है और हम प्याज को बिना आंख से आंसू गिराए बहुत ही आसान तरीके से बारीक चॉप कर सकते हैं। ये देखिए, मिनटों भी नहीं लगा, 1 मिनट भी नहीं लगा है। ये देख सकते हैं, 1 मिनट से भी कम समय में ये देखिए हमारा प्याज जो है इतना बारीक चॉप हो चुका है। इतना प्याज आपको काटने के लिए न जाने कितने आंसू बहाने पड़ेंगे किचन में। ये देख सकते हैं। अब मैं इसे बाउल में निकाल के दिखाती हूँ आपको।
कि कितना जल्दी बिना किसी मेहनत के समय भी बच गया हमारा और प्याज भी हमारा चॉप हो गया है। ये देख सकते हैं आप, इसे ग्रेवी वाली सब्जी बना सकते हैं। बहुत ही कम समय में आपका सब्जी भी बन के तैयार हो जाएगा। जितने देर में आप अपने नाइफ से प्याज को फाइन चॉप करने में लगाएंगे उतने देर में शायद आपकी सब्जी बन के तैयार हो जाएगी किचन में। ये हमने देखा कि कितने ही बहुत ही कम समय में हमने ये तीनों सब्जियां जो हैं चॉप करके इतने फाइन तरीके से हमने तैयार कर लिया। ये 5 मिनट भी नहीं लगा और हमारी तीनों सब्जियां ये फुल बाउल चॉप होके रेडी हो गई हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या ये अदरक लहसुन प्याज टमाटर और खीरा ही चॉप करेगा? जी नहीं, आप इसमें पत्ता गोभी का, जैसे हम कोफ्ते बनाते हैं, पपाया के कोफ्ते बनाते हैं, फूल गोभी के कोफ्ते बनाते हैं, उसको भी आप इस मिनी चॉपर में इतना ही बारीक आप मोटे मोटे टुकड़े काट के डाल दीजिए। और जैसा मैंने बताया कि कैसे ये काम करता है, आप इसमें काट के डालिए और इस तरीके से आप इसको खींचिए, एक हाथ से पकड़िए और एक हाथ से इसको खींचिए। खींचना भी बहुत इजी है, बहुत ही कंफर्टेबल बनाया हुआ है। ये देखिए, नहीं आपके उंगली को कोई ये नुकसान पहुंचाने वाला है और नहीं किसी और तरीके से इसका कोई नुकसान है। कोई चोट लगने का भी इसमें खतरा नहीं है। तक हमने ये देखा कि इस प्रोडक्ट के हमें फायदे क्या हैं। अब इसके हमने जो ऑब्जर्व किया, हमने देखा ये कि इसके कुछ नुकसान भी हैं। वो नुकसान क्या हैं? अगर इसका ये ब्लेड खराब हो जाता है, टूट जाता है, तो ये हम नहीं लगा सकते, ये रिप्लेस नहीं हो सकता। ये एक नुकसान हो गया पहला। दूसरा नुकसान क्या है इसमें कि अगर भविष्य में ये इसका जो इलास्टिक दिया हुआ है, ये जिसके खींचने से काम कर रहा है, हमारा ब्लेड घूमता है, अगर ये टूट जाता है, ये खराब हो जाता है, इसको भी हम रिप्लेस नहीं कर सकते। ये दो हैं जो इसके खामियां हैं, इस प्रोडक्ट की ये दो खामियां हैं। और अच्छाइयां तो मैं क्या बताऊं आपको, आपने खुद देखा है वीडियो। अच्छाइयां बहुत सारी हैं। तो सब जगह होता है यही कि हर प्रोडक्ट का कुछ अच्छाई भी है और कुछ बुराई भी है। तो हमने जो ऑब्जर्व किया है, इसमें अच्छाइयां इसकी बहुत हैं और हर चीज तो खराब होना ही होना है कभी न कभी। तो मैं यही आपको सजेस्ट करूंगी कि आप ये प्रोडक्ट अपने किचन के लिए जरूर मंगवाएं और ये बहुत ही रीजनेबल रेट में है। आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है तो वीडियो को लाइक करें। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप इस वीडियो के अंत तक पहुंचे हैं तो इस वीडियो पे कमेंट करें, यानी अपनी राय दें। हमारे चैनल के बाकी वीडियो को देखें और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। हमारे चैनल के सभी नए अपडेट पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं।